हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फर्स्ट न्यूज एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी जोधपुर भर्ती परीक्षा में आपके टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल है जारी कर दिया गया है, जिनमें दोस्तों फर्स्ट रिजल्ट जारी करने के बाद में सेकंड स्टेप होता है टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो दोस्तों बात कर लेते हैं टाइपिंग टेस्ट में आपके कब से कब तक होंगे। तो दोस्तों अलग अलग रोल नंबर वाइज यहाँ पर दिए गए हैं। आपके ये नोटिफिकेशन ऑफिशियल जारी किया गया है 26/5/2023 को। फर्स्ट शिफ्ट में दोस्तों आपके 2 बार होंगे, जिनमें अलग अलग 12 बजे और 9 बजे का टाइम दिया गया है। रोल नंबर दिए गए हैं यहाँ पर 1,61,000 से। एक नंबर रोल नंबर से आपके 1,62,373 रोल नंबर के दोस्तों 12 बजे से और 9 बजे से यहाँ पर दिए गए हैं। अलग अलग तारीखे वाइज दोस्तों अलग अलग आपके सामने यहाँ पर दिए गए हैं। ये दोस्तों नोटिफिकेशन की PDF आपको सारी डाउनलोड करना भी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले इसको समझिए। एलडीसी भर्ती परीक्षा के लिए दोस्तों अभ्यर्थियों के लिए कुछ निर्देश है जो कि दोस्तों जरूर देखने चाहिए। क्या क्या है दोस्तों? सबसे पहले आपको प्रवेश पत्र दोस्तों आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। आपको प्रवेश पत्र अलग से निकलवाना है। उसके बाद में दोस्तों आपके एक रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो, जो कि आपके लेटेस्ट फोटो होनी चाहिए, लगभग 1 महीने से ओल्ड नहीं होनी चाहिए। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं स्वयं की फोटो युक्त मूल पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर ID, आधार कार्ड, इनमें से पैन कार्ड, कोई भी एक डॉक्यूमेंट दोस्तों आपके पास ओरिजिनली होना चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों काला नीला बॉल पेन। तो दोस्तों नीला बॉल पेन रखिए साथ, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इसी के साथ ही दोस्तों नेक्स्ट स्टेप है पहचान पत्र फोटो प्रति पर अपने रोल नंबर अंकित करें। रोल नंबर है दोस्तों आपके फोटो पर अंकित करने होंगे छोटे अक्षरों में। इसी के साथ ही दोस्तों नेक्स्ट है रूमाल, ब्लूटूथ, कोई भी आभूषण है आप पहन कर न जाएं। प्रत्येक अभ्यर्थी को दोस्तों मास्क लगाना अनिवार्य होगा, तो मास्क साथ में रखें। इसी के साथ ही दोस्तों नेक्स्ट स्टेप है आपके प्रत्येक अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र में लैब में निर्धारित सीट पर ही बैठें। वहीं दोस्तों और भी निर्देश दिए गए हैं। एक महत्वपूर्ण अपडेट दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि सभी अभ्यर्थी ध्यान रखें, कंप्यूटर पर दोस्तों आपके जब भी आप टेस्ट दे रहे हो तब कोई भी की है जो कि गलत सलत ना दबाएं। क्या कि विद्यार्थी बैठे रहते हैं तो रिक्त, तो दोस्तों वो अलग अलग की दबाते रहते हैं, तो की न दबाएं। अगर कोई भी अभ्यर्थी के किसी भी कंप्यूटर में अलग की दब जाती है और वो दोस्तों वो कंप्यूटर मान्य नहीं करता है, तो अभ्यर्थी उसका स्वयं जिम्मेदार होगा। यहाँ पर साफ साफ इस नोटिफिकेशन में ही लिखा हुआ है, मैंने पढ़ा था और दोस्तों आप खुद भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों आपके लॉगिन ID और पासवर्ड है, जो कि आपको कंप्यूटर वहाँ पर जब आप एग्ज़ाम देंगे तो आपके सामने आएंगे, आपको वो लॉगिन करना है और ओपन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों कंप्यूटर टेस्ट एवं गति दक्षता ये आपके दोनों होने वाले हैं। इनमें से दोस्तों महत्वपूर्ण क्या होगा? फर्स्ट होगा दोस्तों आपके 5 मिनट का टाइम दिया जाएगा और उसमें एक पैराग्राफ होगा। आधी स्क्रीन पर दोस्तों आपके हिंदी का पैराग्राफ होगा, उसे वापस हिंदी में नीचे टाइप करना है इस प्रकार से स्क्रीन में। नेक्स्ट स्टेप फिर होगा आपके अंग्रेजी में दोस्तों इंग्लिश में आपके एक पैराग्राफ होगा। ये कंप्यूटर की स्क्रीन है, आधी स्क्रीन पर आपको पैराग्राफ दिखेगा और आधी स्क्रीन पर आपको टाइप करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये कंप्यूटर टेस्ट होगा। दोस्तों कम से कम है, आप धीरे धीरे करिए, लेकिन गलत किए कम दबाइए, ये मेरा सजेशन है। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों आपका ये फुल नोटिफिकेशन का PDF है, सारे PDF मैं आपके फर्स्ट न्यूज़ एग्ज़ाम के टेलीग्राम ग्रुप पर अपलोड कर दूंगा, तो सभी विद्यार्थी देखना ना भूले जो भी राजस्थान हाईकोर्ट LDC भर्ती परीक्षा टाइपिंग टेस्ट के लिए जा रहे हैं।